वेडनेसडे इन लाइफ अपडेट। सो ये देखिए अभी थोड़ी देर पे अभी देखिए कितना ज़्यादा विंड लाइटनिंग ज़्यादा हो रहा है, एकदम बहुत कंडीशंस वेदर की एकदम अच्छी नहीं है कि बीच बीच में लाइटनिंग हो रही है। अभी लाइटनिंग तो कम हो गई, अभी विंड कम हो गई है। देखिए कितने नीचे पत्ते गिरा है, यू कैन सी माई फुल सोसाइटी। अभी थोड़ी थोड़ी विंड है, ये देखिए कैसे हिल रहा है, ऐसा लग रहा है कि गिरेगा। आपको फ़ोन पे ही दिखाई दे रहा है पर रियल में बहुत अजीब है। अभी देखना थोड़ी देर में विंड वापस आएगी और अजीब सा एकदम वेदर हो रहा है, पर थोड़ा सा प्लेजेंट टाइप का वेदर है। बहुत ज़्यादा हवा आ रही है, मतलब कुछ बहुत ज़्यादा प्लेजेंट भी नहीं है, नॉर्मल भी नहीं, मतलब बीच बीच में ऐसा लग रहा था कि वो आएगा। Hear the voice of lightning. Part 2.